गुड मॉर्निंग एवरीवन स्टूडेंट्स। बच्चों, कल हमने आपको पाठ परिचय बताया था नन्ही चिड़िया, जो कि हमारा सेकंड चैप्टर है। आज हम चैप्टर पढ़ेंगे नन्ही चिड़िया। एक छोटी सी प्यारी सी नन्ही सी चिड़िया फुदकू थी। एक छोटी सी प्यारी सी नन्ही चिड़िया का क्या नाम था? फुदकू। वह फुदकू थी। सुबह सुबह वह फुदक फुदक कर बगीचे में ची ची करती थी। जो फुदकू नाम की चिड़िया थी वो रोजाना बगीचे में जाती और ची ची करती थी। वह कभी इस पेड़ पर तो कभी उस पेड़ पर जा बैठती। कभी वह इस पेड़ पर बैठती तो कभी उस पेड़ पर बैठती। क्षण भर भी वो टिककर नहीं बैठती थी। उसके भूरे पंख, छोटी सी चोंच और लाल लाल पंजे देखकर सभी फूल खुश हो जाते। उसकी सुंदरता को देखकर, कैसी थी सुंदरता? भूरे पंख थे, छोटी चोंच थी, लाल लाल पंजे थे। इन सबको देख करके, उसकी सुंदरता को देख करके सभी फूल खुश हो जाते। गेंदा उसे देखते ही कह उठता। गेंदा हमारे एक फूल का नाम है। गेंदा उसे देख करके कहता, आओ मेरी फुदकू, 2-4 घड़ी आराम कर लो। उछल कूद करके थक गई होगी। सारे दिन फुदकू उछल कूद करती थी। तो गेंदा उससे बोलता था, गेंदे का फूल, कि आओ थोड़ी देर आराम कर लो। अरे नहीं, मेरा तो यही काम है। अभी कई दोस्त जागने के लिए मेरा इंतजार कर रहे होंगे। तो चिड़िया क्या कहती है फुदकू कि नहीं, मैं अभी नहीं थकी हूँ, मैं अभी आराम नहीं करूँगी, क्योंकि मेरे साथ खेलने के लिए मेरे बहुत से दोस्त इंतज़ार कर रहे हैं। कहते हुए वह आगे बढ़ जाती है। उसे देखते ही सब खुश हो जाते हैं। एक दिन सूरज निकले काफ़ी समय बीत गया, लेकिन बगीचे में कोई भी चहल पहल नहीं थी। कि एक दिन रोजाना का समय वो कैसे व्यतीत करती थी? सुबह सुबह खेलने के लिए आ जाती थी, लेकिन एक दिन सूरज निकलने के बाद भी वो बगीचे में नहीं आई थी, तो कोई चहल पहल नहीं थी। सभी अलसाई आंखों से फुदकू का इंतजार कर रहे थे। जो उसके दोस्त थे सब उसका इंतजार कर रहे थे, पर आज उसका कोई अता पता नहीं था। लेकिन वो नहीं आई थी। गुलाब ने हवा से कहा, गुलाब का जो फूल था उसने हवा से कहा, प्यारी पवन, क्या तुमने हमारी फुदकू को देखा है? वो उससे पूछता है।